This السلام عليكم. call is now being recorded. آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ Can you hear me? اوکے جی ہاں جی آواز آ رہی ہے میری آپ کو اوکے گریٹ چلیں تو کنٹینیو کرتے ہیں کہاں تھے ہم آئی گیس لیگل فیکٹرس کو اسٹارٹ کرنا ہے ہم نے ٹھیک ہے نا وی ڈسکس دا لیولز آف اتھارٹیز یسٹرڈے کل آپ کو میں نے اتھارٹیز کے لیولز ایکسپلین کیے تھے سپرا نیشنل باڈیز ہوتی ہیں ہمارے پاس نیشنل باڈیز ہوتی ہیں ہمارے پاس ریجنل باڈیز ہوتی ہیں سو تین لیولس پہ لاز امپوز ہوتے ہیں اس میں سپرا نیشنل باڈیز جو ہیں دے آپریٹ اوور مور دین ون کنٹری نیشنل باڈیز ایک کنٹری کے لیول پہ آپریٹ کرتی ہیں اور ریجنل باڈیز جو ہیں یہ لوکل لیول پہ اپنا جیسے فار ایگزامپل لوکل سٹی کے اپنے اپنے لاز ہوتے ہیں نا جیسے فار انسٹنس سٹی وائز جو لوکل ہالیڈیز ہیں وہ ویری کرتی ہیں ٹھیک ہے نا ہر شہر کا جو لوکل ہالیڈیز کا اسکیجول ہے اینولی وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے ایک ہوتا ہے نیشنل ہالیڈیز کا اسکیجول ایک ہوتا ہے لوکل ہالیڈیز کا اسکیجول تو یہ اسکیجول بھی ویری کرتے ہیں لوکلی اوکے تو یہ ہم ڈسکس کیا تھا ہم لوگوں نے لاز اس میں ٹوٹل فائیو کیٹیگریز لاز ہیں جو اس میں آپ نے ڈسکس کرنے ہیں ایک اس کے اندر ہے امپلائمنٹ لا امپلائمنٹ لا از ویری سمپل کوائٹ ایزی اور میرا خیال ہے یہ اکنامکس میں بھی شاید آپ نے ڈسکس کیا ہو امپلائمنٹ لاس کے اندر کن کن چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں اور کن کن چیزوں کو ہم امپورٹنس دیتے ہیں بیسیکلی امپلائمنٹ لاس کا پرپز کیا ہوتا ہے امپلائیز کو پروٹیکٹ کرنا اگینسٹ یعنی انفیئر ٹریٹمنٹ اور ایکسپلائٹیشن بائی دا امپلائر امپلائر یا جو آپ کے جو سینئر ہیڈز ہیں وہ آپ کو ایکسپلائٹ نہ کریں آپ کو انفیئرلی ٹریٹ نہ کریں تو اس سے بچانے کے لیے ہم امپلائمنٹ لاس کو انڈیوس کرتے ہیں اور امپلائمنٹ اب اگین جب آپ کوئی بھی بزنس آرگنائزیشن جب کسی بھی کنٹری میں بزنس آپریٹ کرنے جاتی ہے تو ان کو وہاں کے امپلائمنٹ لاز کو سمجھنا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے دے ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس کنٹری کے امپلائمنٹ لاز کیا ہیں اور وہ امپلائمنٹ لاز کیسے امپوز ہوتے ہیں نمبر ون یا نمبر ٹو اگر امپلائمنٹ لا میں کوئی چینج آ رہا ہے فار ایگزامپل منیمم ویج ریٹ چینج ہوتا ہے ہر سال جب بھی کوئی نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ آ کے پچھلی گورنمنٹ کے ویجز کے ویج ریٹ کو اپڈیٹ کرتی ہے تو پھر جب یہ منیمم ویج ریٹ جب چینج ہوتا ہے تو اس کا بھی امپیکٹ جو ہے وہ آپ کے امپلائمنٹ کے اوپر آتا ہے یعنی آپ کے پے رول سے اس کا افیکٹ آئے گا آپ کے پے رول جو ہیں وہ اس سے افیکٹ ہوں گے اس سے آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ افیکٹ ہوں گی اسی تو امپلائمنٹ لاز جو ہے دے آر کوائٹ امپورٹنٹ ان ٹرمز آف میکنگ ہیومن ریسورس پالیسیز ان ٹرمز آف میکنگ ڈٹرمننگ دا ہیلتھ اینڈ سیفٹی فار دا ورکرس ٹھیک ہے یہ تمام چیزیں اس میں آ جاتی ہیں ڈائمینشنس کیا ہیں امپلائمنٹ لاس کی سم ایسپیکٹ ناٹ آل سم ایسپیکٹ اس پہ کوشچن آ سکتا ہے کہ امپلائمنٹ لاس کے کچھ ایسپیکٹس آپ سے بریف کرنے کو کہا جا سکتا ہے تو آپ کو بتاؤں کہ فار ایگزامپل منیمم ویج ہوتی ہے ورکنگ کنڈیشنز ہوتی ہیں انفیئر ڈسمسل ہوتا ہے باری باری ان سب کو ڈسکس کرتے ہیں لیٹس فرسٹ لک ایٹ دا نیمس منیمم ویج ڈٹرمنز دا منیمم آورلی ریٹ آف ورک ریٹ آف پے دیٹ دا پیپل ہیو ٹو بی پیڈ فار ورک ورکنگ کنڈیشنز ڈٹرمن کرتی ہیں کہ منیمم ایکسیپٹیبل اسٹینڈرڈس کیا ہوں گے ورک پلیس کے فار ایگزامپل میکسیمم ورکنگ آورس جیسے ابھی ریسنٹلی جاپان میں انہوں نے میکسیمم ورکنگ جو ورکنگ آورس ہیں وہ فکس کر دی ہیں دے ہیو ریڈیوس دا نمبر آف ورکنگ آورس ایٹ دا ورک پلیس ٹھیک ہے اسی طرح ریٹائرمنٹ ایج کے بھی ڈفرینٹ لاز ہوتے ہیں امپلائمنٹ لاز میں فال کرتے ہیں ورکنگ کنڈیشنز میں ہیلتھ اینڈ سیفٹی لاز بھی کور ہوتے ہیں جو کہ ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے ان فیکٹ اگلا جو لا ہے وہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی لا ہی ہے unfair dismissal
अनफेयर डिसमिसल इज बेस्ड ऑन टर्मिनेटिंग एन एम्प्लॉय विदाउट एनी वैलिड रीजन, इसे अनफेयर डिसमिसल कहते हैं। फॉर एग्जांपल, एक इदारा जो है वो एनवायरमेंटल प्रेशर में है, नेट से प्रॉफिट नहीं बना रहा, और वो इसकी बेस पे अगर अपने आप को श्रिंक करें, अपने ऑपरेशंस को रिड्यूस करें और वो एम्प्लॉयज़ को डिसमिस करें, तो दैट वुड बी अनफेयर डिसमिसल। इस डिसमिसल को एम्प्लॉय कोर्ट ऑफ लॉ में जाके चैलेंज भी कर सकता है। एम्प्लॉय कैन चैलेंज दिस डिसमिसल इन कोर्ट ऑफ लॉ, ठीक है। और फिर एम्प्लॉयर को ये प्रूफ करना पड़ता है, देन द एम्प्लॉयर मस्ट देन डेमोन्स्ट्रेट दैट ऑल्दो द एम्प्लॉय हैज बीन डिसमिस्ड, द डिसमिसल वॉज नॉट अनफेयर, ठीक है, या डिसमिसल वॉज नॉट फॉर अ रीजन जो कि उस सर्कमस्टांसेस को अनफेयर कहे। अगर तो एम्प्लॉयर ये प्रूफ कर देता है, वेल एंड गुड, अगर नहीं प्रूफ करता तो फिर उसको ठीक ठाक पेनल्टी पे करनी पड़ती है। द एम्प्लॉयर माइट हैव टू री एम्प्लॉय द इंडिविजुअल और द एम्प्लॉयर माइट हैव टू कॉम्पनसेट फॉर दैट, ठीक है। सो दैट्स वेरी बेसिक फिनोमेना कि अगर आप अनफेयरली डिसमिस कर रहे हैं किसी एम्प्लॉय को, तो या उसे आप कॉम्पनसेट करेंगे या फिर आप उसे ठीक ठाक सब्सटेंशियल कॉम्पनसेशन देंगे या उसे आप री एम्प्लॉय करेंगे वर्क प्लेस के ऊपर। देन वी हैव रिडंडेंसी। अनफेयर डिसमिसल का मतलब है कि आप एम्प्लॉय को जॉब से निकाल रहे हैं। रिडंडेंट करने का मतलब है कि एक बिजनेस जो है वो अपने ऑपरेशंस को स्क्वीज करके एम्प्लॉयज को जॉब से फारिग कर रहा है। रिडंडेंसी जो है, बहुत सारी कंट्रीज में ये अनफेयर डिसमिसल नहीं होता। लाइक अनफेयर डिसमिसल के लिए तो मैंडेटरी है ना कि आप एम्प्लॉय को डिसमिस कर रहे हैं विदाउट अ वैलिड रीजन, बट व्हेन वी टॉक अबाउट रिडंडेंसी तो इसके अंदर जो डिसमिसल है वो अनफेयर नहीं होता, ठीक है। दैट माइट नॉट बी एन अनफेयर डिसमिसल, या हो सकता है कि बहुत सारी कंट्रीज के अंदर ये लीगली ऑलरेडी अप्रूव्ड है कि आप एम्प्लॉयज को रिडंडेंट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आपने डिस्क्रिमिनेशन नहीं की एम्प्लॉयज को निकालने में। ये नहीं कि अपनी मर्जी के एम्प्लॉयज आपने रख लिए और जो आपको पसंद नहीं थे वो आपने निकाल दिए। रिडंडेंसी जो है ये बड़ी इक्वल ग्राउंड से होनी चाहिए, इट हैज टू बी ऑन इक्वल ग्राउंड्स, यू सी। तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करती हैं, फॉर दोज हु आर जस्ट अराइविंग, हमने एम्प्लॉयमेंट लॉ को डिस्कस करना शुरू किया, जहाँ हमने कल अपनी बहस को कंक्लूड किया था। एम्प्लॉयमेंट लॉज, अब अभी हमने लीगल फैक्टर्स को बेसिकली देखना है। वी हैव टू लुक एट द लीगल फैक्टर्स। लॉज जो होते हैं, जिन्हें कानून कहते हैं, ये क्यों बनाए जाते हैं, ताकि आप लोगों के राइट्स को प्रिजर्व कर सकें। रिमेंबर दैट अ लॉ विल ऑलवेज बी एनफोर्स्ड बिकॉज इट इज मेंट टू प्रिजर्व द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल्स। अगर आप लोगों के राइट्स को प्रिजर्व नहीं कर सकते तो फिर लॉज जो है वो नहीं होने चाहिए, ठीक है। नहीं, मेरे ख्याल अभी 2 मिनट पहले स्टार्ट किया है, वी जस्ट स्टार्टेड एट लाइक मेरी घड़ी पे, मैं 1:43 पर स्टार्ट किया होगा। वालेकुम अस्सलाम बेटा। आप लोग अगर 1:30 पे फ्री हो जाते हैं तो 1:30 पे आ जाए करें ना आप लोग, साथ साथ ऑनलाइन हो जाए करें, क्योंकि मैं तो होता ही हूँ अवेलेबल ऑनलाइन, ठीक है। तो इफ़ यू गेट फ्री एट 1:30, डोंट जस्ट वेट फॉर 1:45, ठीक है, जस्ट एंटर, ओके। क्योंकि मैं जब देखता हूँ कि अगर कुछ 7, 8, 10 हो गए हैं लोग, तो आई जस्ट स्टार्ट विदाउट लुकिंग एट द टाइम, ठीक है। एनीवे, तो बाद में कर रहा हूँ एम्प्लॉयमेंट लॉज के ऊपर। तो लॉज जो है ये बेसिकली बचाते हैं एम्प्लॉयज को अनफेयर ट्रीटमेंट से और एक्सप्लॉयटेशन से। जस्ट बेयर अ मोमेंट, 1 मिनट, आई विल बी बैक। हाँ जी, सॉरी फॉर इंटरप्शन। तो लॉज जो हैं ये अनफेयर ट्रीटमेंट से प्रिजर्व करते हैं, और एम्प्लॉयमेंट लॉज जो है इसका प्राइम पर्पस ये होता है कि आपके जो एम्प्लॉयज हैं उनको एम्प्लॉयर की एक्सप्लॉयटेशन से बचाया जाए। एक्सप्लॉयट करने का मतलब होता है नाजायज फायदा उठाना। नो प्रॉब्लम, ठीक है, आई कैन वेट, आई कैन वेट, नो इशू एट ऑल, आई कैन वेट, आई कैन वेट बेटा। हर कंट्री के एम्प्लॉयमेंट लॉज से आपको अवेयर होना पड़ेगा। वालेकुम नवीद, क्या हाल है बेटा। अगर आप एम्प्लॉयमेंट लॉज से अवेयर नहीं होंगे, दैट माइट कास्ट अ प्रॉब्लम, दैट माइट बी अ रीजन टुवर्ड्स फेलियर ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन इन कीपिंग द स्टैंडर्ड्स अपराइट और इन सेटिस्फाइंग द नीड्स ऑफ द एम्प्लॉयज एट द वर्क प्लेस, ठीक है।
कुछ डायमेंशन एम्प्लॉयमेंट लॉस की कौन कौन सी हैं। एक मिनिमम वेज होती है, मिनिमम वेज इज द बेयर अमाउंट, द मिनिमम बेयर अमाउंट व्हिच यू हैव टू पे टू द वर्कर ऑन आवरली बेसिस। जैसे पाकिस्तान के बजट के मुताबिक, जो लॉ के मुताबिक जो मिनिमम वेज है दैट इज हाउ मच, लाइक 16,000 15,000 समवट। ठीक है, तो मिनिमम वेज जो होती है ये आपको पे करनी होती है, और आपको पता होना चाहिए कि आपकी कंट्री में मिनिमम वेज कितनी है। सिमिलरली वर्किंग कंडीशंस शुड बी डिटरमिंड, मिनिमम एक्सेप्टेबल वर्किंग कंडीशंस क्या होनी चाहिए, वर्किंग आवर्स कितने होने चाहिए। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी, जापान में दे हैव रिड्यूस द वर्किंग आवर्स टू 6 पर डे। ठीक, इसी तरह रिटायरमेंट एज के इश्यूज हैं। वर्किंग कंडीशंस के अंदर हेल्थ एंड सेफ्टी भी आ जाती है, हेल्थ एंड सेफ्टी इज ऑल्सो एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर वर्किंग कंडीशंस। देन वी हैव अनफेयर डिसमिसल। अनफेयर डिसमिसल कहते हैं विदाउट एनी रीजन एम्प्लॉय को टर्मिनेट करना, या फिर किसी ऐसी रीजन के अगेंस्ट टर्मिनेट करना विच इज नॉट वैलिड। फॉर एग्जाम्पल, एक एम्प्लॉय जो है वो किसी एक खास सेक्ट से बिलोंग करता है, सेक्ट SECT, सेक्ट, सेक्ट से मुराद है किसी खास तबके से बिलोंग करता है, तो फिर आप उसे इसलिए टर्मिनेट कर देंगे, नहीं जी यू डोंट वॉन्ट दैट सेक्ट टू वर्क इन योर ऑर्गेनाइजेशन। आवाज क्लियर नहीं आ रही मेरी, एम आई लाउड एंड क्लियर? ओके, तो उसमें क्या होता है कि आप एम्प्लॉय को किसी वैलिड वजह के बगैर टर्मिनेट कर देते हैं। जब आप ऐसा करते हैं देन व्हाट हैपेंस, अगर एम्प्लॉय आपको कोर्ट ऑफ लॉ में सू कर दे तो फिर आपको ये प्रूव करना पड़ता है कि रीजन वॉज वैलिड एंड द डिसमिसल वॉज नॉट अंडर सच अ सर्कमस्टांस जिसे लॉ अनफेयर कंसिडर करे। अगर एम्प्लॉयर में नाकाम हो जाता है, इफ द एम्प्लॉयर इज फाउंड गिल्टी, तो फिर या वो री एम्प्लॉय करेगा वर्कर को या फिर उसे वो सब्सटेंशियल कॉम्पनसेशन देगा। दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग वर्ड, सब्सटेंशियल कॉम्पनसेशन, मतलब इतनी बड़ी बड़ी कॉम्पनसेशन भी बार दफा पे करनी पड़ जाती है कि आपकी कंपनी जो है वो बैंकरप्ट हो जाती है। अनफेयर डिसमिसल के साथ हम एक टर्म इस्तेमाल करते हैं, रिडंडेंसी। रिडंडेंट करने का मतलब होता है ओइंग टू कटिंग डाउन ऑफ ऑपरेशंस आप एम्प्लॉयज को जॉब से निकालते हैं। लाइक वी टर्मिनेट एम्प्लॉयज बिकॉज ऑर्गेनाइजेशन इज ट्राइंग टू रिड्यूस द ऑपरेशंस, इसे कहते हैं रिडंडेंट करना। कुछ कंट्रीज के अंदर रिडंडेंसी इज नॉट अनफेयर डिसमिसल प्रोवाइडेड कि आपने डिस्क्रिमिनेशन नहीं की वाइल यू नो फायरिंग द एम्प्लॉयज। कुछ कंट्रीज के अंदर ये भी काउंट होता है अनफेयर डिसमिसल की अम्ब्रेला में। इन सम कंट्रीज इट इज ऑल्सो अनफेयर डिसमिसल बट इन अदर कंट्रीज इट माइट नॉट बी अनफेयर डिसमिसल। ठीक, हाउएवर अ कंट्री लॉ मे रिक्वायर एन एम्प्लॉयर टू कंसिडर ट्रांसफरिंग एन एम्प्लॉय टू अनदर जॉब बिफोर डिसाइडिंग दैट रिडंडेंसी इज अनअवॉइडेबल। यानी पहली प्रेफरेंस ये होनी चाहिए कि आप ये देखें कि क्या मैं इस एम्प्लॉय की जॉब को रोटेट कर सकता हूँ, मीन्स क्या मैं इसको किसी और डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर सकता हूँ। अगर कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं कर सकते तो फिर आपको उसे ट्रांसफर ही करना, मतलब फिर आपकी मजबूरी है, फिर आपको उसको टर्मिनेट ही करना पड़ेगा। ठीक है, तो फेलियर टू कंसिडर ट्रांसफरिंग एम्प्लॉयज टू अदर वर्क वुड मीन दैट डिसमिसल फॉर रिडंडेंसी आर अनफेयर। अगर तो उस एम्प्लॉय की किसी और डिपार्टमेंट में जगह निकलती है तो पहले आपको ये देखना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर वो एम्प्लॉय कहीं भी फिट नहीं होता और आप उस ब्रांच या डिपार्टमेंट को ही बंद कर रहे हैं तो फिर ये एक प्रॉब्लम है। ठीक, और ये चीज़ कहलाती है डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेट करने का मतलब होता है कि डिफरेंटली ट्रीट करना लोगों को बेस्ड ऑन द कैटेगरीज ऑफ पीपल, जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। कैटेगरी में यहाँ पे डिफरेंट फैक्टर्स आ जाते हैं, लाइक डिस्क्रिमिनेशन कैन बी डन ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर, इट कैन बी डन ऑन द बेसिस ऑफ रेस, इट कैन बी डन ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, ठीक है, एज, इसे कहते हैं डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन को अगर हम प्रिसाइजली डिफाइन करें तो दैट इज अ चेंज इन बिहेवियर टुवर्ड्स समवन बेस्ड ऑन सम डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स। कुछ डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स की बेस पे जब आप अपना बिहेवियर चेंज कर लेते हैं किसी की तरफ, इसे हम डिस्क्रिमिनेट करना कहते हैं। तो अगर आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, बहुत सारी कंट्रीज में स्पेशली अमेरिका में
अमेरिका में दे आर वेरी सेंसिटिव टू ब्लैक पीपल, दे आर वेरी सेंसिटिव टू ब्लैक पीपल, के दे मेक श्योर के ब्लैक्स जो हैं वो डिस्क्रिमिनेट ना हो, दे ट्राई एंड मेक श्योर के ब्लैक्स शुड नॉट बी डिस्क्रिमिनेटेड. ठीक, सो जब भी एम्प्लॉयमेंट लॉ में चेंज आएगा इसका सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट होगा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, आपके वे ऑफ डूइंग थिंग्स के ऊपर, आपकी लेबर कॉस्ट के ऊपर. फॉर एग्जाम्पल, सो एज वी हैव जस्ट टॉक्ड अबाउट कि जब भी ऑर्गेनाइजेशन किसी एनवायरमेंटल चेंज को एक्सपीरियंस करती हैं तो उन्हें खुद भी चेंज होना पड़ता है, दे ऑल्सो हैव टू चेंज फॉर देमसेल्फ. ठीक है, अगली इसमें कैटेगरी जो आती है वो है हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज के ऊपर. हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज आर द लॉज दैट अलाउ एन ऑर्गेनाइजेशन टू गिव मिनिमम हेल्थ एंड सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स एट द वर्क प्लेस. हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज के मुताबिक वर्क प्लेस के ऊपर आपको मिनिमम हेल्थ एंड सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स क्या फुलफिल करनी है बीइंग एन एम्प्लॉयर, स्टैंडर्ड्स ऑफ हेल्थ एंड सेफ्टी आपने क्या इंश्योर करने. हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन इदारों में होते हैं जहाँ पे फिजिकल एक्सपोजर टू रिस्क बहुत हाई होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल केमिकल फैक्ट्री है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आर्म्स एंड एम्यूनेशन की फैक्ट्री है जहाँ पे ये असला बनता है, जहाँ पे आप ये एक्सप्लोजिव्स यूज करते हैं. इसी तो हेल्थ एंड सेफ्टी लॉ जो है ये वेरी करते हैं फ्रॉम इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री. ऑन इन सम इंडस्ट्रीज हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज मस्ट बी वेरी क्लियर, वेरी प्रोमिनेंट. इन सम इंडस्ट्रीज हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज जो है वो इतने कुछ डोमिनेंट नहीं होते, इतने प्रोमिनेंट नहीं होते. तो स्टैंडर्ड्स जो होते हैं ना हेल्थ एंड सेफ्टी के, ये सब्सटैंशली वेरी करते हैं बिटवीन द डिफरेंट कंट्रीज, दे सब्सटैंशली वेरी बिटवीन कंट्रीज. जो कंट्रीज तो वेल डेवलप्ड हैं, उनकी जो इकोनॉमीज हैं वो बेहतर हैं, वहाँ पे हेल्थ एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड बहुत हाई होते हैं. पाकिस्तान जैसे मुल्क की एग्जांपल लें, पाकिस्तान के अंदर हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज जो हैं वो इतने इमेच्योर नहीं होते और ना यहाँ पे गवर्नमेंट इतना ज़्यादा उन चीज़ों को रेगुलेट करती है. मतलब इंटरनेशनली तो रेगुलेशन बड़ी स्ट्रिंजेंट होती है ना, बड़ी स्ट्रांग होती हैं, बट वेन वी टॉक अबाउट पाकिस्तान तो यहाँ पे हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज, अव्वल तो लॉज भी इतने कुछ ज़्यादा डिफाइंड नहीं है, इतने वेल डेवलप्ड नहीं है नंबर वन, और नंबर टू इवन दो इफ दे आर अवेलेबल एग्जिस्टिंग दे आर नॉट प्रैक्टिस्ड. ठीक है, तो लॉज वेरी करते हैं बिटवीन कंट्रीज टू कंट्री, और आपको पता होना चाहिए कि जिस कंट्री में आप ऑपरेट कर रहे हैं वहाँ के हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज कैसे हैं. अगर मैकडोनल्ड्स पाकिस्तान में आ रहे हैं अपने ऑपरेशंस को लेकर, तो दे शुड अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज कैसे हैं. अगर पाकिस्तान से कोई बिजनेस अमेरिका जा रहा है अपने ऑपरेशंस को लेकर, तो दे शुड बी वेरी क्लियरली नोइंग कि वहाँ के हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज क्या कहते हैं. ठीक है ना, तो हेल्थ एंड सेफ्टी लॉज पे कॉम्प्रोमाइज करना दैट लीड्स टू डिजास्टर, क्योंकि इसके अगेंस्ट फिर लीगल कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, बड़े लीगल कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ फेलियर टू कम्प्लाई. कम्प्लाई का मतलब होता है फॉलो करना, कम्प्लाई मीन्स टू फॉलो समथिंग. तो इफ़ यू आर नॉट फॉलोइंग, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ पे जैसे पेट्रोल पम्प्स होते हैं, अब पेट्रोल पम्प्स को डिफरेंट हेल्थ एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स पूरे करने होते हैं, मुख्तलिफ किस्म के स्टैंडर्ड्स हैं. फॉर एग्जाम्पल दे हैव टू मीट सम स्टैंडर्ड्स ऑफ एक्सप्लोसिव्स, ठीक है, या फायर फाइटिंग के स्टैंडर्ड्स होते हैं. अब अगर वो फायर फाइटिंग के स्टैंडर्ड्स नहीं मीट कर पा रहे तो गवर्नमेंट पेट्रोल पम्प को बंद भी कर सकती है, ठीक है, उनको इम्प्रिजन भी कर सकती है. ठीक है ना, तो कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, दे आर द पीपल हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर हेल्थ एंड सेफ्टी एट वर्क. इसी तरह कुछ कंट्रीज के अंदर employers are required to provide a safer workplace to their employees. Safer workplace से क्या मुराद है? ऐसा work environment जहाँ पे employee unnecessary या unreasonable physical danger की तरफ expose ना हो. जैसे chemical factories में ये employer का काम है कि वो ऐसी environment provide करे जहाँ पे employees should not be exposed to dangerous chemicals. Material handling के procedures को define करें, प्रॉपर उनके जो सूट्स होते हैं, जो उनका ड्रेस होता है, दैट शुड बी इन अ वे कि वो उन्हें मतलब हैजर्ड से उनको प्रिवेंट करें. ठीक, तो दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एम्प्लॉयर्स. ठीक है, और अगेन हेल्थ एंड सेफ्टी के अंदर बुलिंग भी आ जाती है, एक और इम्पॉर्टेंट फिनोमेन है बुलिंग का. बुलिंग कहते हैं डराने धमकाने को. बुलिंग का मतलब होता है जस्ट टू यू नो थ्रेट समवन, किसी को जब आप बिला वजह थ्रेट करते हैं तो ये भी हेल्थ एंड सेफ्टी में ही कंसिडर होता है, क्योंकि अल्टीमेटली बुलिंग विल लीड टू स्ट्रेस, बुलिंग से स्ट्रेस पैदा होता है.
और इसके लिए हमारे पास फॉर्मल रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम्स मौजूद हैं। लाइक ये जब आप सीफैप लेवल पे जाएंगे ना, वहाँ जाके आप पढ़ेंगे रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम्स को। तो फॉर्मल रिस्क असेसमेंट और रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम्स अवेलेबल होते हैं, जिसकी वजह से हम ये डिटरमिन करते हैं कि हमने कैसे अपने वर्क प्लेस के ऊपर एम्प्लॉयज़ की सेफ्टी को इंश्योर करना है। जैसे इसमें फॉर एग्जांपल दो तीन बॉडीज हैं, जैसे ISO है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। ISO जो है ये एक इंटरनेशनल बॉडी है जो कि स्टैंडर्ड्स को रेगुलेट करती है और स्टैंडर्ड्स को इम्प्लीमेंट करवाती है ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर। ISO के डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टैंडर्ड्स हैं, लाइक ISO 9000 है, ISO 14000 है, डिफरेंट बॉडीज हैं स्टैंडर्ड्स की। कोई स्टैंडर्ड हेल्थ एंड सेफ्टी का है, कोई स्टैंडर्ड एनवायरमेंटल मैनेजमेंट का है, कोई स्टैंडर्ड ISO का जो होता है वो क्वालिटी मैनेजमेंट के स्टैंडर्ड्स होते हैं। तो ये हेल्थ एंड सेफ्टी एट वर्क के लिए मिनिमम हेल्थ एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स पूरे करने होते हैं। जैसे ISO का एक स्टैंडर्ड है ISO 18001, बड़ा मशहूर स्टैंडर्ड है। 18001 जो स्टैंडर्ड है, ये स्टैंडर्ड है ऑक्यूपेशन हेल्थ एंड सेफ्टी का। एग्जैक्टली, जिस तरह आपके फायर एग्जिट्स होते हैं, मतलब ये भी। अब ISO 18001 के मुताबिक देर शुड बी अ मिनिमम स्पेसिफिक फायर रेगुलेशन इन ऑल बिल्डिंग। कितने आपने उसमें फायर एक्सटिंग्विशर्स इंस्टॉल किए हैं, फिर उसमें इमरजेंसी एग्जिट्स कितने हैं, ठीक है ना। तो डिफरेंट किस्म की मिनिमम रिक्वायरमेंट्स आपको सेटिस्फाई करनी पड़ती हैं अगर आपने स्टैंडर्ड को कम्प्लाई करना है। तो ये गवर्नमेंट बाज दफ़ा एनफोर्स करती है, बाज दफ़ा ये ऑर्गेनाइजेशंस की अपनी चॉइस होती है कि हम किसी स्टैंडर्ड को अप्लाई करें अपने ऊपर। कुछ इंडस्ट्रीज में गवर्नमेंट फोर्सफुली स्टैंडर्ड्स को इम्प्लीमेंट करवाती है हेल्थ एंड सेफ्टी के स्पेशली, और कुछ इंडस्ट्रीज के अंदर गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करती। इंडस्ट्रीज के अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, ये उनकी अपनी प्रोएक्टिव अप्रोच होती है कि वो किसी स्टैंडर्ड को कैसे कंप्लाई करते हैं। सो इट इट वेरीज, ये वेरी करता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट फिनोमेना है, दैट टॉक्स अबाउट दैट हाउ एन ऑर्गेनाइजेशन यू नो एग्जैक्टली परफेक्ट एग्जाम्पल, बिल्कुल। जैसे ये जो इसकी बड़ी अच्छी एग्जाम्पल है सियालकोट में, जहाँ हमारे ये फुटबॉल्स बनते हैं, ठीक है, वेयर द फुटबॉल्स आर मैनुफैक्चर्ड। वहाँ पे इसके अंदर जो एक्सपोर्टर जो होते हैं वो इसको मेक श्योर करते हैं कि जो उनके इम्पोर्टर्स हैं उनकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स को पूरे करने के लिए फिर आपने स्टैंडर्डाइजेशन लेनी होती है। एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट हाउ आर यू गोइंग टू कम्प्लाई विद दो स्टैंडर्ड्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी लास्ट ईयर आई गेस इसी साल बल्कि फुटबॉल का वर्ल्ड कप हुआ है ना अभी समर्स में। हाँ, ये आगे जाके पढ़ेंगे बेटा, इसके ऊपर एक टॉपिक आएगा आगे, उसे हम डिस्कस अभी आगे जाके करेंगे कि ये इसे कहते हैं CSR, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। CSR का जो फिनोमेना है ना, वो एक अलग फिनोमेना है, वो एक अलग चीज़ है। अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि आपके कंप्लायंस की। ओके, हाँ, ये पॉसिबल है कि अगर लेट सपोज आपका जो इम्पोर्टर है वो ये बाउंड करे आपको कि यू आर नॉट गोइंग टू यूज चाइल्ड लेबर, तो फिर आपको कंप्लाई करना पड़ेगा। Then you have to comply with that. Okay? So there might also be voluntary health and safety codes. Health and safety codes होते हैं बकायदा, जो कि induce किए जाते हैं। Government encourage करती है legal requirement के तौर पे कि आप वो health and safety codes को apply करें। Okay? Ideally speaking, health and safety के लिए जो prime responsibility होती है वो board की होती है। Remember that. Board of directors are primary responsible individuals. मतलब ये जो बोर्ड होता है आपका, दे हैव प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ हेल्थ एंड सेफ्टी इशूज एट द वर्क प्लेस, ठीक है। तो ये दो लॉज है, ये दिस इज अ कोड बेटा, दिस इज अ कोड, ये कोड ही तो है और ये क्या है, ये कोड्स है ना। कुछ कोड्स जो हैं ये हेल्थ एंड सेफ्टी का एक कोड है ना, बेसिकली स्टैंडर्ड्स के कोड्स होते हैं, उन कोड्स के अगेंस्ट आपने स्टैंडर्ड्स को अप्लाई करना होता है, ठीक है। जैसे ISO 18001 एक हेल्थ एंड ऑक्यूपेशन हेल्थ एंड सेफ्टी का स्टैंडर्ड है, और ये हेल्थ एंड सेफ्टी कोड है बेसिकली, ये OHS का कोड है, दिस इज कोड ऑफ OHS, ऑक्यूपेशन हेल्थ एंड सेफ्टी। ओके, तीसरी कैटेगरी जो आती है लीगल फैक्टर्स में, दैट इज डेटा प्रोटेक्शन लॉज। हाउ टू प्रोटेक्ट द डेटा फ्रॉम एनी मिस यूज, हाउ टू प्रोटेक्ट द डेटा फ्रॉम एनी अनऑथेंटिक पर्पस। डेटा जो होता है बड़ा इंपॉर्टेंट होता है,
अब देखते होंगे ना रोज आपको कितने मैसेजेस आते हैं, SMS आते हैं बड़े अननोन नंबर से, कोई आपको बैंक का लोन बेच रहा है, कोई आपको पिज्जा बेच रहा है, कोई आपको कोई सर्विस दे रहा है, आते हैं ना आपको SMS। क्यों आते हैं आपको SMS? Why do these messages actually arrive on your mobile? हालांकि आपने तो अपना नंबर कहीं नहीं छोड़ा हो ना, आपने अपना नंबर किसी को नहीं दिया। ये बेसिकली डेटा प्रोटेक्शन लॉ का ब्रीच है, ये उसकी वायलेशन है। देर आर कंपनीज आउट देयर जो आपका डेटा, आपका सेंसिटिव डेटा या पर्सनल डेटा इवन, वो सेल करती हैं कमर्शियल बिजनेसेस को, और कमर्शियल बिजनेसेस जो हैं वो फिर वो आपको पोटेंशियल मार्केट के तौर पे टारगेट करते हैं बाय सेंडिंग यू SMS, बाय सेंडिंग यू ईमेल। ठीक है, ये पाकिस्तान में चीज़ बड़ी कॉमन है, इंटरनेशनली इसके अगेंस्ट बड़ी सख्ती है। इंटरनेशनली आप नहीं इस तरह किसी के राइट्स को वायलेट कर सकते। इनफैक्ट अगर इंटरनेशनली कोई इदारा इस तरह से कोई SMS मार्केटिंग करता है विदाउट द प्रायर परमिशन ऑफ द पर्सन, ठीक है, तो वो बड़ा एक वायलेशन है उसकी, दैट्स अ वायलेशन। तो यू कांट वायलेट, या आप नहीं कर सकता। तो डेटा प्रोटेक्शन लेजिस्लेशन जो होती हैं, दे आर डिजाइंड टू प्रोटेक्ट प्राइवेट इंडिविजुअल, प्राइवेट मीन्स एक आम आदमी की बात हो रही है, अगेंस्ट अदर्स कलेक्टिंग होल्डिंग एंड यूजिंग इंफॉर्मेशन अबाउट देम विदाउट देयर परमिशन। दैट इज द प्राइम पर्पज ऑफ डेटा प्रोटेक्शन लॉ। तो अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट इज डेटा प्रोटेक्शन लॉ, तो ये होता है कि डेटा प्रोटेक्शन लॉज जो हैं वो डिज़ाइन करते हैं, डिज़ाइन किए जाते हैं टू प्रोटेक्ट द प्राइवेट इंडिविजुअल, ठीक है, सो दैट दे कैन बी प्रोटेक्टेड अगेंस्ट एनी वायलेशन ऑफ देयर प्राइवेट डेटा। अच्छा, डेटा दो किस्म का होता है, एक होता है सेंसिटिव प्राइवेट डेटा और एक होता है ऑर्डिनरी प्राइवेट डेटा। सेंसिटिव प्राइवेट डेटा जो होता है, जैसे आपका टेलीफोन नंबर सेंसिटिव प्राइवेट डेटा है, आपका ब्लड ग्रुप, आपकी मेडिकल कंडीशंस, हेल्थ कंडीशंस, आपके पॉलिटिकल व्यूज, आपके रिलीजियस व्यूज, ये सारा सेंसिटिव डेटा है आपके मुतलिक। आपका ऑर्डिनरी प्राइवेट डेटा क्या है, आपका नाम, आपका पता, ठीक है, आपके फादर का नाम, आपकी मदर का नाम, ये ऑर्डिनरी प्राइवेट डेटा है। ऑर्डिनरी प्राइवेट डेटा इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता जितना सेंसिटिव प्राइवेट डेटा इंपॉर्टेंट होता है। मतलब इफ पीपल नो योर नेम, व्हाट्स अ बिग डील? इफ पीपल नो योर होम एड्रेस, व्हाट्स अ बिग डील? अगर लोग आपके घर का पता जानते भी हैं तो क्या हुआ, कुछ आपको लेटर ही भेज सकते हैं ना, वो लेटर आप चाहे खोलें ना खोलें, रिसीव करें या ना करें, दैट्स योर डिसीजन। बट इफ पीपल नो योर मोबाइल नंबर, दे कैन सेंड यू यू नो टेक्स्ट मैसेजेस, व्हाट्सएप, एट एनी टाइम दे वॉन्ट, और वो डिस्टर्ब करेगा आपको। इसी तो सेंसिटिव और ऑर्डिनरी प्राइवेट डेटा को डिफ्रेंशिएट करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लॉज डिफाइन करते हैं कि यू कैन नॉट गैदर एंड होल्ड पर्सनल डेटा विदाउट जस्टिफाइबल रीजन। लॉ डिफाइन करता है कि अगर आपने किसी का पर्सनल डेटा यूज करना है तो उसको पहले आपकी किसी परमिशन लेनी पड़ेगी, और अगर आप डेटा होल्ड कर रहे हैं किसी भी रीजन के लिए, तो यू हैव टू मेक श्योर कि डेटा जो है वो एक्यूरेट है और डेटा सिर्फ तब तक अवेलेबल है जब तक उसकी नीड है, ठीक है, और आपने आपने इसकी सिक्योरिटी को भी इंश्योर करना है। जैसे ये टेलीकॉम कंपनीज हैं, इनकी जिम्मेदारी है कि आपके डेटा की सिक्योरिटी को ये इंश्योर करें। दे आर एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल टू इंश्योर द सिक्योरिटी ऑफ योर डेटा, और अगर यहीं से आपका डेटा ब्रीच हो रहा है तो इट मीन्स कि वही सही काम नहीं कर रहे। सो डेटा प्रोटेक्शन लॉज अप्लाई किस पे होते हैं? एनी पर्सन होल्डिंग पर्सनल डेटा अबाउट इंडिविजुअल, वो चाहे ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो चाहे कमर्शियल एंटिटीज हैं, वो कोई भी, जिस भी इदारे के पास इंडिविजुअल्स का डेटा होगा वो डेटा प्रोटेक्शन लॉज में कवर हो जाएंगे। व्हाट इज पर्सनल डेटा? लेट्स टॉक अबाउट, जो भी मैंने डिफाइन किया, पर्सनल डेटा कहते हैं किसी भी लिविंग प्राइवेट इंडिविजुअल के डेटा को। यहाँ पे वर्ड इंपॉर्टेंट है, लिविंग, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। पर्सनल डेटा जो होता है ये लिविंग प्राइवेट इंडिविजुअल को होता है। प्राइवेट से मुराद यहाँ पे आम आदमी या कॉमन मैन, ठीक है। दो किस्म का होता है पर्सनल डेटा, एक होता है ऑर्डिनरी पर्सनल डेटा और एक होता है सेंसिटिव पर्सनल डेटा। ऑर्डिनरी पर्सनल डेटा में क्या है, आपका नाम है, आपका एड्रेस है फॉर एग्जाम्पल, यानी ऑर्डिनरी से मुराद ये है कि ये वो डेटा है जो अगर किसी सोर्स पे ब्रीच हो भी जाए सो इट्स नॉट गोइंग टू मेक एनी यू नो लास्टिंग इफेक्ट ऑन यू, इसका इम्पैक्ट, इसका इफेक्ट इतना नहीं होता आपके ऊपर। इसके बरक सेंसिटिव पर्सनल डेटा जो होता है ये ज़्यादा क्रिटिकल होता है, दैट इज मोर क्रिटिकल। सेंसिटिव पर्सनल डेटा में आपके पर्सनल व्यूज आ जाते हैं। आप देखें ना फेसबुक, आप सब यूज करते हैं ना, ऑल ऑफ यू यूज फेसबुक।
फेसबुक पे जब आप अबाउट की टैब में जाते हैं तो वहाँ आप अपने पॉलिटिकल व्यूज डालते हैं, रिलीजियस व्यूज डालते हैं। इनफैक्ट अभी रिसेंट पास्ट में वो कौन सी कंपनी थी अमेरिका की जिसके खिलाफ केस हुआ और फेसबुक के ओनर को भी वहाँ बुलाया गया, मार्क जुकरबर्ग को भी बुलाया गया, कि मार्क जुकरबर्ग ने एक कमर्शियल एंटिटी को डेटा ब्रीच किया था, डेटा लीक किया था, जिसने फिर उस डेटा को यूज करते हुए पॉलिटिकल कंपेन्स को प्लान किया। तो ये क्लेम किया गया था जी कि ट्रम्प के इलेक्ट होने के पीछे बहुत बड़ा हाथ था इस डेटा का, कि उन्होंने ऑब्जर्व किया कि किस किस जगह पे ट्रम्प की जो पॉलिटिकल स्टैंडिंग है वो थोड़ी सी वीक है। ऐसा ही हुआ था ना, अगर आपने वो केस सुना हो पूरा, बट आई होप यू हैव रेड दैट केस। पता है इस केस के बारे में आपको ना? तो हुआ ये था कि जब ट्रम्प इलेक्ट होने जा रहा था हिलरी के मुकाबले में, तो अकॉर्डिंग टू द सोर्सेस फेसबुक ने क्या किया, डेटा लीक किया कुछ रीजन्स का, स्पेशली उन रीजन्स का जहाँ पे ट्रम्प की स्टैंडिंग थोड़ी वीक थी। तो उन्होंने फिर वो डेटा यूज करते हुए उन रीजन्स में पॉलिटिकल कंपेन्स को बड़ा स्ट्रेंथन कर दिया, बड़ा दबा के किया। तो मार्क जुकरबर्ग की पेशी भी हुई, पता नहीं उस डेटा को उन्होंने क्लोज कहाँ किया, कैसे नहीं किया, आई डेंट फॉलो दैट, मैंने फॉलो नहीं किया उसके बाद, लेकिन स्टिल दैट वॉज द ब्रीच ऑफ। अब देखिए, अब ये यूजर पे है ना, एक पहले तो यूजर बेवकूफ है अनफॉर्चुनेटली, कि वो क्यों जाके एक सोशल मीडिया पे अपने पर्सनल व्यूज डाल रहा है। हम लोग भी डालते हैं अपने पॉलिटिकल व्यूज, अपने पर्सनल व्यूज, अपनी लाइकिंग्स डिसलाइकिंग्स, ये आपका पर्सनल डेटा होता है ना, आपके रिलीजन के व्यूज क्या है, पॉलिटिकल ओपिनियन है, दैट इज समथिंग फ्रॉम वेयर द ट्रम्प वॉज एक्चुअली इलेक्टेड, बिकॉज दे एक्चुअली ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द पॉलिटिकल ओपिनियन ऑफ पीपल। उन्होंने यही समझने की कोशिश की थी ना कि लोगों के पॉलिटिकल ओपिनियंस क्या हैं, एंड ओइंग टू देयर पॉलिटिकल ओपिनियंस दे जस्ट पिक दोज रीजंस एंड दे ट्राई टू यू नो कंपेन इन दोज रीजंस। इसी तरह कुछ ममालिक के अंदर जब आप किसी का पर्सनल डेटा जो है वो होल्ड करते हैं, ठीक है, तो आपको गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से उसको रजिस्टर करना पड़ता है, आपको गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से उसको रजिस्टर करना पड़ता है, और वो जो रजिस्ट्रेशन आप करते हैं गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के साथ, आप गवर्नमेंट को रीजन बताते हैं कि वो डेटा आपने क्यों होल्ड किया है। यानी इंटरनेशनली ऐसे कानून भी हैं कि इफ यू आर होल्डिंग द पर्सनल डेटा, आप उसे आगे फॉरवर्ड करते हैं गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट को, और गवर्नमेंट जो है फिर वो डिफाइन करती है कि आप वेदर और नॉट यू आर गोइंग टू होल्ड इट, क्या इसे आप होल्ड करेंगे, आर यू एक्चुअली गोइंग टू होल्ड इट और नॉट। अच्छा, डेटा की जो कैटेगरीज हैं वो दो किस्म की होती हैं, एक होता है रेगुलेटेड डेटा और एक होता है नॉन रेगुलेटेड डेटा। डेटा की दो कैटेगरीज होती हैं। अभी हमने ऊपर जो पढ़ी है वो हमने पढ़ी है दो टाइप्स ऑफ डेटा ऑफ लिविंग प्राइवेट इंडिविजुअल, वो टाइप्स हैं इंडिविजुअल के डेटा की। अब हम ब्रॉडली डेटा की बात कर रहे हैं कि ब्रॉडली स्पीकिंग डेटा की दो कैटेगरीज होती हैं, ब्रॉडली डेटा की दो कैटेगरीज होती हैं। इन दो कैटेगरीज में वन कैटेगरी इज नोन एज रेगुलेटेड डेटा। रेगुलेटेड डेटा वो होता है जो किसी सेकेंडरी सोर्स से आप इकट्ठा करते हैं। नॉन रेगुलेटेड डेटा वो होता है जो आप खुद इकट्ठा करते हैं। चलिए लेट अस पुट इट दिस वे, एक होता है प्राइमरी डेटा और एक होता है सेकेंडरी डेटा। वन कैटेगरी इज प्राइमरी डेटा एंड वन कैटेगरी इज सेकेंडरी डेटा। प्राइमरी डेटा वो जो खुद कलेक्ट किया, फॉर एग्जांपल जैसे नेस्ले डेटा का कलेक्ट करता है अपने कस्टमर से, नेस्ले ने लेट से कोई नया फ्लेवर्ड मिल्क लॉन्च किया और अब नेस्ले जो है वो अपने कस्टमर से फीडबैक ले रहा है कि उन्हें ये प्रोडक्ट कैसा लगा, सर्वे कर रहा है, दैट इज नॉन रेगुलेटेड डेटा। ये डेटा इकट्ठा करना रखना इस पे कोई लॉ अप्लाई नहीं होता, रिमेंबर दैट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक इंडिविजुअल खुद आपको बता रहा है कि उसे काली गाड़ी पसंद है या उसे ब्लू गाड़ी पसंद है, उसे चॉकलेट पसंद है या उसे आलू पसंद है, ठीक है, वो खुद आपको बता रहा है। एक होता है रेगुलेटेड डेटा, टेलीकॉम कंपनीज के पास जो डेटा पड़ा होता है दैट इज रेगुलेटेड डेटा। टेलीकॉम फर्म्स के पास जो डेटा अवेलेबल है वो रेगुलेटेड है। वो डेटा अगर कोई फर्म यूज करती है किसी भी प्लेटफॉर्म पे तो दैट इज एक्चुअली अ डेटा ब्रीच। गॉट इट? डेटा प्रोटेक्शन लॉज काफी लंबा टॉपिक है साफ की किताब में, इसमें काफी डेप्थ है। पहले तो ये लेट मी जस्ट कम अगेन, ताकि जो ऑब्जेक्ट डिस्कस किया उसको हम जरा कंसोलिडेट कर लें।
पहले तो ये समझा कि डेटा प्रोटेक्शन लॉज होते क्या हैं। लेजिस्लेशन कह लें, लॉ कह लें, सिनोनिम्स हैं। दे आर डिजाइन टू प्रोटेक्ट प्राइवेट इंडिविजुअल्स अगेंस्ट अदर्स कलेक्टिंग, होल्डिंग एंड यूजिंग द इंफॉर्मेशन अबाउट देम विदाउट देयर परमिशन। ये मकसद होता है डेटा प्रोटेक्शन लॉज का। ठीक है, डेटा प्रोटेक्शन लॉज क्यों इलीगल है? क्योंकि आप जब तक डेटा को गैदर या होल्ड नहीं करते विदाउट एनी, मतलब होल्ड करते हैं विदाउट एनी जस्टिफाइबल रीजन, और आप किसी के डेटा को उसके परमिशन के बगैर इस्तेमाल नहीं कर सकते, जब भी हम लोग बात कर रहे हैं। और अगर आपको डेटा यूज करना ही है तो मेक श्योर करना है कि डेटा एक तो एक्यूरेट हो और डेटा जो है वो सिक्योर हो। जैसे टेलीकॉम कंपनीज ने आपका डेटा यूज करना ही करना है, उन्होंने बिलिंग करनी है, उन्होंने आपको कांट यू हेयर मी, कांट यू हेयर मी, मेरी आवाज आ रही है ना सबको? ओके चले, गुड, थैंक यू। मैं इसलिए पूछता हूँ कि वो एकदम बीच में ना कोई मैसेज कर देता है कि आपकी आवाज नहीं आ रही है। होप वो मैसेज आप भी पढ़ते होंगे चैट में, तो आई जस्ट रिकन्फर्म कि अगर मेरे एंड से इशू है या स्टूडेंट के एंड से इशू है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग प्रॉम्प्ट इन योर रिप्लाई। ओके ग्रेट। तो द पॉइंट इज के डेटा को आपने एक्यूरेटली यूज करना होता है नंबर वन, और डेटा को आपने ये इंश्योर करना होता है कि डेटा की जो सिक्योरिटी है वो भी ब्रीच नहीं हो रही, डेटा हैज टू बी सिक्योर्ड। फिर हमने डिफाइन किया, ये एक अलग क्वेश्चन है, पर्सनल डेटा क्या होता है, दैट्स अ वेरी सेपरेट क्वेश्चन एंड इम्पॉर्टेंट वन। व्हाट इज पर्सनल डेटा? इन लिविंग प्राइवेट इंडिविजुअल के डेटा को हम पर्सनल डेटा कहते हैं। दो मेन टाइप्स होती हैं, सेंसिटिव एंड ऑर्डिनरी। ऑर्डिनरी पर्सनल डेटा, एग्जाम्पल आपका नाम, आपका एड्रेस। सेंसिटिव पर्सनल डेटा में आपका ब्लड ग्रुप, आपका रीजन, आपके पॉलिटिकल व्यूज, आपके अपना एथनिक ओरिजन। एथनिक ओरिजन कहते हैं जात पात को, आपकी जात पात क्या है, आप शेख हैं, आप जट हैं, आप भट्ट हैं, ठीक है, जो भी जात पात हो। बहुत सारी कंट्रीज के अंदर जब आप डेटा को होल्ड करते हैं तो उसको आपको रजिस्टर करवाना पड़ता है गवर्नमेंट बॉडी के साथ। और फिर हमने डिस्कस किया कि डेटा की ब्रॉड दो कैटेगरीज कौन कौन सी, डेटा कैन बी रेगुलेटेड, डेटा कैन बी नॉन रेगुलेटेड। रेगुलेटेड डेटा वो होता है जो किसी प्रायर सोर्स पे पड़ा हुआ है और उस सोर्स से आप उसे उठा रहे हैं, और नॉन रेगुलेटेड डेटा वो होता है जो किसी सोर्स पे नहीं पड़ा हुआ, आप खुद कलेक्ट कर रहे हैं। नॉन रेगुलेटेड डेटा डजंट कम अंडर डेटा प्रोटेक्शन लॉज, रिमेंबर दैट। ये एक अलग क्वेश्चन है। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ये सिर्फ पढ़ लें इसको आप, यू कैन जस्ट रीड इट, लीगल रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है, ये सिर्फ पढ़ लें आप। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है इसके अंदर, प्रिंसिपल्स ऑफ डेटा प्रोटेक्शन क्या होते हैं, डेटा प्रोटेक्शन के की प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, एंड हाउ ऑर्गेनाइजेशंस कंप्लाई विद दोस प्रिंसिपल्स। देर आर सम की प्रिंसिपल्स ऑफ डेटा प्रोटेक्शन। नंबर वन, ये एक इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है पेपर में, सो बी वेरी क्लियर एंड अंडरस्टैंड दिस टॉपिक प्रिसाइजली। पहला जो प्रिंसिपल है वो ये कहते हैं कि पर्सनल डेटा को एक तो आपने फेयरली और लॉफुली ऑब्टेन करना है और प्रोसेस करना है, प्रिजर्विंग द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल का कंसेंट लिए बगैर आप कलेक्ट नहीं कर सकते। कंसेंट लेके इंडिविजुअल का आपने डेटा को इकट्ठा करना है, आपने लॉफुल उसे होल्ड करना है, और स्पेसिफिक रीजंस के तहत आपने होल्ड करना है, जैसे लीगल कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक होल्ड करना। पर्सनल डेटा के पीछे रीजन होनी चाहिए, विदाउट रीजन यू कैन नॉट होल्ड द डेटा, ये सेकेंड प्रिंसिपल है। पर्सनल डेटा जो आप होल्ड कर रहे हैं, इट हैज टू बी एक्यूरेट, रेलिवेंट एंड नॉट एक्सेसिव। जैसे आपने पैक अप्लाई किया था जब, तो आपने एक एडमिशन फॉर्म फिल किया होगा ना यार, उसमें आपने कुछ डेटा दिया था इनको, अपना नाम, फादर्स नेम, फादर ऑक्यूपेशन, मैट्रिक में नंबर, एसएससी में नंबर दिया था ना, दैट इज व्हाट वी कॉल एज रेलिवेंट डेटा, नॉट एक्सेसिव। पैक ने आपसे ये तो नहीं पूछा ना फॉर्म फिल करवाते हुए कि आप सब्जी कौन सी खाते हैं, आपको चिकन पसंद है या मटन पसंद है, आप गाड़ी आपके पास किस कलर की है, क्योंकि ये डेटा रेलेवेंट नहीं। अच्छा, अगर एक मार्केट सर्वे मैं कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं एक नेस्ले के प्लेटफॉर्म से मैं एक मार्केट सर्वे कर रहा हूँ, तो जो डेटा मैं फिर कलेक्ट करूंगा उसमें मैं कस्टमर प्रेफरेंस पूछूंगा, आपका कलर कौन सा अच्छा है, फॉर एग्जाम्पल सॉरी, आपको फ्लेवर कौन सा अच्छा लगता है आपको, ठीक। इसे कहते हैं रेलिवेंस ऑफ द डेटा, कि जो भी कंपनी डेटा को कलेक्ट कर रही होती है, दे हैव टू मेक श्योर दैट डेटा इज रेलिवेंट नॉट एक्सेसिव। डेटा शुड नॉट बी हेल्ड एज मोर लॉन्गर देन रिक्वायर्ड। जितना डेटा रिक्वायर्ड है जितनी देर के लिए, उतनी देर के लिए होल्ड करना है। फॉर एग्जाम्पल आप अगर पैक के स्टूडेंट हैं
आपका ये डेटा इनके पास रहेगा जब तक आप इनके स्टूडेंट्स हैं। एज सून एज यू आर नो मोर देयर स्टूडेंट दे शुड एक्चुअली डिलीट योर डेटा। ठीक है, डेटा को आप नहीं होल्ड कर सकते, इट शुड बी डिस्ट्रॉयड। जी पर्सनल डेटा शुड बी प्रोसेस इन अकॉर्डेंस विद योर राइट्स। आपका डेटा फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछे बगैर किसी को नहीं देना चाहिए, ये आपका राइट है। योर डेटा शुड नॉट बी ब्रीच्ड, योर डेटा शुड नॉट बी गिवन टू एनी वन विदाउट योर परमिशन। ठीक है, जैसे बहुत सारी है, जब भी मैंने एग्जाम्पल दी कि पर्सनल डेटा जो है ये बहुत जगह इस्तेमाल होता है फॉर डायरेक्ट मार्केटिंग बाय बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और हैज द राइट टू आस्क, ये आपका राइट है कि आप उस ऑर्गेनाइजेशन से पूछें कि आपको मेरा डेटा कहाँ से मिला है, और आप उसे पूछें कि उसके अंदर जो यूजेज है डेटा का वो, मतलब यू कैन सिंपली आस्क देम टू स्टॉप सेंडिंग यू मैसेजेस। जैसे पीटीए ने भी एक सर्विस दी हुई है ना आपको, पीटीए हैज आल्सो गिवन सम सर्विस ना, कि अनचाही कॉल्स या अनचाहे मैसेजेस की शिकायत किस नंबर पे करते हैं आप, पता नहीं कोई 998 करके वो नंबर है। एनीवे तो अगर आपको किसी नंबर से मैसेज नहीं चाहिए तो उस नंबर को टाइप करके, लेकिन अब मजबूरी है कि उनके पास इतने फेक नंबर हैं कि वो किसी और नंबर से भेज देंगे आपको, ऐसे ही है ना। तो ये बैक एंड पे स्टॉप होना चाहिए, शुड स्टॉप एट द बैक एंड। इसी तरह पर्सनल डेटा जब आपने कलेक्ट कर लिया है तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि वो सिक्योर हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल बोर्ड के पास आपका डेटा होता है ना, या ओ लेवल एक कैम्ब्रिज के पास आपका डेटा होता है। अब ये एफ एस सी के जो स्टूडेंट, हजारों स्टूडेंट जो लाहौर से एफ एस सी करते हैं, कॉलेज वाले क्या करते हैं, बोर्ड से इनका डेटा खरीदते हैं, लाखों रुपया देते हैं। पता है उस चीज़ का, आई डोंट नो पता है कि नहीं पता, लाहौर बोर्ड को, 22 लाहौर को लाखों रुपया देते हैं कॉलेजेस वाले। आपने एक्सपीरियंस किया ही होगा ना, अभी आपने एफ एस सी या इंटर के एग्जाम दिए हैं तो आपको मैसेज आने शुरू नहीं हो गए थे डिफरेंट कॉलेजेस के, प्राइवेट कॉलेजेस के? आई होप आए होंगे, कुछ को आए होंगे डेफिनेटली। हाउ डू दे नो कि आपने एफ एस सी कर ली है, जस्ट इमेजिन हाउ डू दे नो कि यू जस्ट हैव क्लियर योर एफ एस सी। कहीं ना कहीं डेटा गया है ना, ऐसा ही है ना। ये कहाँ से गया है, ये 22 लाहौर से गया है, और लाखों रुपए का डेटा बिकता है, लाखों भी कम बता रहा हूँ आपको, मिलियंस का बिकता है। देखो ना, पूरे लाहौर से एफ एस सी के लिए या इंटर के लिए तकरीबन 50,000 बच्चा अपेयर होता है, ऑलमोस्ट 48,000। 50,000 स्टूडेंट से मुराद है 50,000 मोबाइल नंबर। 50,000 मोबाइल नंबर को अगर एक कॉलेज टैप करता है, टारगेट करता है, उसका 10% भी अगर उठा ले मार्केट से, कितना? 50,000 का सॉरी 1%, सॉरी नॉट 10%, 1%, कितना? 500। तो उनका, आप जस्ट इमेजिन, उनका कॉलेज भर नहीं जाएगा। 50,000 का अगर 1% भी आप पिक कर लें तो यू कैन डू वंडर्स विद दैट डेटा। भाई समझ किस बात की? इसलिए ये जिम्मेदारी है उस इदारे की जो डेटा कलेक्ट कर रहा है, दे हैव टू कीप इट सिक्योर, दे हैव टू कीप इट सिक्योर। अनऑथराइज एक्सेस नहीं होनी चाहिए। अगेन, पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है, पाकिस्तान में कोई लॉ नहीं है जो आपको कन्फाइन करे, आपको बाउंड करे कि आपने डेटा को परमिशन के बगैर किसी की इस्तेमाल नहीं करना, या अगर डेटा ब्रीच हो रहा है तो आप शिकायत किसे करेंगे जाके? नहीं कर सकते ना आप शिकायत जाके। दीज आर सम ऑफ द लॉ। फिर पर्सनल डेटा क्रॉस बॉर्डर ट्रांसफर गाइडलाइन। अगर किसी पर्सनल डेटा को आपने अक्रॉस बॉर्डर ट्रांसफर करना है, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान का डेटा आपने अमेरिका भेजना है, या अमेरिका का डेटा आपने पाकिस्तान लेके आना है, तो फिर आपको उस कंट्री के स्टैंडर्ड को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, एंड पर्सनल डेटा शुड नॉट बी ट्रांसफर्ड टू एनी कंट्री जहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ डेटा प्रोटेक्शन आपसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, वरना वो डेटा वहाँ पे यूज़ नहीं हो सकता। मतलब पाकिस्तान से इकट्ठा किया गया डेटा अगर आप अमेरिका में भेजते हैं यूज़ करने के लिए, तो वहाँ पे वो डेटा नहीं एक्सेप्ट होगा, क्योंकि वहाँ के डेटा प्रोटेक्शन लॉज बड़े स्ट्रिक्ट हैं, मज़ीद सख्त हैं, दे आर इवन स्ट्रिक्ट। ठीक है, यू हैव टू मेक श्योर कि डेटा को आपने क्रॉस बॉर्डर जो ट्रांसमिशन हैं उसमें आपने डेटा को प्रिजर्व करना है, डेटा को उसमें आपने रोक के रखना है। तो क्रॉस बॉर्डर ट्रांसफर जो है, दे आर ऑल्सो वेरी मच क्रिटिकल। सो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन शुड अंडरस्टैंड कि जिन कंट्रीज में डेटा प्रोटेक्शन लॉज ज़्यादा सख्त हैं, उनको उसके मुताबिक ही डेटा को प्रोसेस करना है, ताकि वो अंडरस्टैंड कर सकें कि रूल्स क्या हैं डेटा गैदर करने के, होल्ड करने के पर्सनल डेटा को। जैसे मैकडोनल्ड्स ऑपरेट करता है ना पाकिस्तान में, दे ऑल्सो होल्ड पर्सनल डेटा, आपका फ़ोन नंबर, आपका एड्रेस। ठीक है, तो दे हैव टू मेक श्योर कि वो डेटा सिक्योर है, अनऑथराइज एक्सेस नहीं है उस डेटा को। और ये टास्क और मुश्किल हो जाता है अगर
लॉ अप्लाइज टू पर्सनल डेटा हेल्ड अनऑफिशियली एज एज इनफॉर्मल इन्फॉर्मल सिस्टम, मतलब कवानीन इतने रिफाइंड नहीं है, इतने सख्त नहीं है, ठीक है ना, कवानीन इतने सख्त अगर नहीं है, या अगर आप डेटा को इनफॉर्मल मीडिया पे रखते हैं जैसे ईमेल्स रखते हैं आप डेटा को फॉर एग्जांपल, तो फिर उस पे इतने ज़्यादा लॉज आप कैसे इंड्यूस कर सकते हैं। डेटा हैज़ टू बी केप्ट ऑन सम फॉर्मल प्लेस, इनफॉर्मल प्लेसेस पे डेटा जो है वो इतना कुछ ज़्यादा सिक्योर भी नहीं होता और डेटा प्रोटेक्शन लॉज के जुमरे में भी नहीं आता, ठीक है। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, देखिए काफ़ी लंबा टॉपिक है, हेडिंग 2.5 इज क्वाइट लेंथी, तकरीबन कोई 150-200 रुपये पे जा रहा है, और इसके ऊपर दैट्स एन इम्पॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड।